हेलो दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे और अपने एनटीपीसी फॉर्म को भरने के लिए आप अपने डॉक्यूमेंट के बारे में सोच रहे होंगे। तो आइए आज हम आपको बता देते हैं कि आपके एनटीपीसी फॉर्म को भरने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट लगता है और आप लेके जाइएगा ताकि आपका फॉर्म भरा जाए, कोई त्रुटि ना रहे और आप सही से फॉर्म को भर के आए। तो आइए हम बताते हैं कितने डॉक्यूमेंट और कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगता है फॉर्म को भरने में। तो देखिए, यहाँ लिख दिया गया है आपको कि रेलवे एनटीपीसी फॉर्म भरने के लिए आपको कितने डॉक्यूमेंट अनिवार्य है। तो 8 डॉक्यूमेंट आपको अनिवार्य रूप से लेके जाना होगा ताकि जब आप फॉर्म भर रहे होंगे या भरवा रहे होंगे तो आपसे जो जो डिटेल्स पूछा जाए वो आप बता सकें। तो सबसे पहले बैंक अकाउंट डिटेल्स चाहिए आपको, यानी बैंक में जो खाता है ना उसका पूरा डिटेल्स चाहिए। डिटेल्स इसलिए मांगा जाता है ना कि आपके फॉर्म को भरने में 500 रुपया लगता है, इसमें से सरकार 400 रुपया लौटाती है, 100 रुपया ही चार्ज लेती है। तो आपका बैंक के अकाउंट रहेगा तभी तो 400 रुपया आएगा इसमें, इसलिए आपसे मांगा जाता है बैंक अकाउंट डिटेल्स। दूसरे नंबर पे आधार कार्ड, जो आपका आधार कार्ड है ना वो बिल्कुल लेके जाइएगा, या आधार कार्ड का नंबर याद हो तो आप लिख के लेके जाइएगा। फिर आपको फोटो चाहिए, फोटो देख लीजिएगा, बैकग्राउंड कैसा मांग रहा है तो फोटो उस हिसाब से देना पड़ता है। फिर सिग्नेचर, क्योंकि जो सिग्नेचर आप फॉर्म भरते समय करते हैं वही सिग्नेचर वहाँ एग्जाम हॉल में देखता है कि ये सिग्नेचर मैच कर रहा है कि नहीं। तो याद रखिएगा कि आप इंग्लिश में किए हैं कि हिंदी में किए हैं। उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट लगता है। कास्ट सर्टिफिकेट में जैसे ईबीसी, ओबीसी, एससी, एसटी, तो इस प्रकार के कास्ट सर्टिफिकेट आप बनवा लीजिएगा, और अब पहले से बना हुआ है तो कोई बात नहीं है। फिर 10 का, 12 का और ग्रेजुएशन का, ये जो सर्टिफिकेट है आपके पास ग्रेजुएशन के, जो ग्रेजुएशन लेवल वाला जो भर रहा है उसके लिए 10, 12 और ग्रेजुएशन तीनों का मांगा जाता है। नहीं तो जो 12 का ही भर रहा है 12 तक, उसके लिए 10 और 12 का ही चाहिए। तो हमने लिख दिया है ग्रेजुएशन तक, तो ग्रेजुएशन तक के लिए 10 का, 12 का और ग्रेजुएशन का रोल नंबर, इसके बाद सर्टिफिकेट नंबर, इसके बाद आपने कब कौन सा क्लास पास किया है, 10 कब पास किया, 12 कब पास किया और ग्रेजुएशन कब पास किया, उसका रोल नंबर क्या था, सर्टिफिकेट नंबर कितना है, और फिर आप पास कब किए, ये सब डिटेल्स मांगा जाएगा। उसके बाद आपसे ईमेल आईडी मांगा जाएगा, ईमेल आईडी दे दीजिएगा, और उसके बाद मोबाइल नंबर मांगा जाएगा। मोबाइल नंबर दीजिएगा जो हमेशा स्टार्ट रहे, क्योंकि जो भी नोटिफिकेशन का मैसेज आएगा तो आपके मोबाइल पे आ जाए तो आप देख सकते हैं इससे। तो यही 8 है अनिवार्य डॉक्यूमेंट है। तो ये 8 अनिवार्य डॉक्यूमेंट आप बनवा लीजिए, और है तो कोई दिक्कत नहीं, और आप फॉर्म जाके भर दीजिए, ना तो बाद में आप जानते हैं काम नेट स्लो हो जाता है, काम करेगा कि नहीं करेगा, इसलिए आप पहले ही जा करके फॉर्म भर दीजिए। धन्यवाद।